अगर ये सिस्टम ना भी करो ना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कहते जी हैं जी। ना जिसको जगह ना हो। अच्छा, ये एक बाल्टी है जनाब, ये पाइप रखा है पानी डालने के लिए। और ये मिट्टी की ख़ास मिट्टी है भाई साहब, ये आम मिट्टी है? आम मिट्टी है जी। थोड़ा सा इसको साफ़ सुथरा करके मिट्टी में डाल दें। शापर है जी। अच्छा, ये जो लगाई थी आई साहब ने गंडियाँ, तो ये निकल आई हैं छोटी छोटी इसकी कॉम्पलें। ये गंडी लगी ना इधर बड़ी होगी 10 ने ऐसी कम से कम 10 किलो। अगर इसमें हाजी साहब अगर 5 किलो ही निकल आए ना तो भी कम नहीं है। ये वीडियो बना लीजिए। दूसरी बाल्टी ये है, ये भी इसी तरीके से है।